हे गाइस वेलकम टू एजुकेशन जीके। तो गाइस पंजाब सबऑर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन बोर्ड में जो 2016 03 2016 एंड 04 2016 क्लर्क की पोस्ट के लिए जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है उसके जो एडमिट कार्ड्स हैं वो आ चुके हैं। जल्दी से अपने अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। इसका जो लिंक है वो मैं आपको दे दूंगा ताकि आपको कोई परेशानी ना हो। इस लिंक पे जाके आपको इस तरह की जो साइट है वो दिखेगी। अगर आपने 03 2016 में अप्लाई किया था यानी कि आपने एग्ज़ाम दिया था तो गाइज आपको वहाँ जहाँ पे क्लिक करना होगा। लेकिन अगर आपने 04 2016 में एग्ज़ाम दिया था तो गाइस आपको इस पे क्लिक करना होगा। ओके, उसके बाद आपको लिंक मिल जाएगा। वहाँ पे आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर प्लस डेट ऑफ बर्थ या फिर अपना नेम, फादर नेम एंड डेट ऑफ बर्थ के नाम को लगा के अपना जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड कर सकते हैं। मोस्टली जो कैंडिडेट्स का जो सेंटर आ रहा है वो आ रहा है रियात बाड़ा इंस्टीट्यूट, चंडीगढ़ में जो इंस्टीट्यूट पड़ती है। ओके, वहाँ पे ठीक है। तो गाइस 24 से लेकर 31 तक जो टाइपिंग टेस्ट होगा कंडक्ट होगा। ओके, तो आप अपनी अपनी डेट्स हैं वो कमेंट करके बताइए। हो सकता है आपको कोई आपका जो फ्रेंड मिल जाए जो आपके साथ वहाँ पे जाए। ओके, तो गाइस कमेंट करके बताना ना भूलिएगा कि आपका एग्ज़ाम कब है, तो आपकी टाइपिंग टेस्ट कब है। ऑल द वेरी बेस्ट फॉर ऑल ऑफ यू। ओके गाइस, आपने मुझे समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच।